So hello guys, in this video we are going to discuss about the elementary transformation and as well as the normal form of a matrix and how to find the rank of the matrix based on the normal form of the matrix. Okay, first you have to reduce to normal form of the matrix. As you can see the question mein dekh sakte ho, applying elementary transformation reduce the following matrix to normal form of the matrix. Okay, actually it is normal form of the matrix, and hence find the rank of the matrix. We have to find the rank also. So hame rank bhi find out karna hai aur normal form mein reduce bhi karna hai. Theek hai, to pehle dekh lete hain ki how to reduce to normal form. So what is normal form basically? So in simple words I can tell you that, see, normal form will be what? So normal form kaisa dikhta hai, aise ek square matrix ki tarah hoga. Okay, and here IM, what is IM? It is basically identity matrix hota hai. Theek hai, to yahan pe what you have to do, IM is nothing but the identity matrix. Suppose I2, what is I2? I2 kya hota hai yahan pe? 1 0 0 1, 2 means 2 cross 2 square matrix hota hai. It is the meaning, it means that you have to 1 0 0 1 is nothing but I2. I3 will be what? I3 will be 1 0 0 0 1 0 0 0 1, like this. Okay, so like that you have to understand. So IM is nothing but, it can be 1 2 3 4, any of them. Okay, aur uske baad hame yahan pe 0 0 0 milega. To dekh lete hain how to reduce to normal form, uske baad hum samajh lenge ki iska kaise rank nikalna hai. Theek hai, so first of all, so basically it is nothing but the echelon form type only, but afterwards you have to convert it to normal form. Okay, so first of all for echelon form, तो echelon form के लिए हमें क्या करना चाहिए? यहाँ पे हमें 1 1, यहाँ पे 0 ये सब लाना होता है ना, lower triangular matrix ये सब तो पता होगा, 0 लाना है, diagonal matrix ये सब तो पता होगा. So let us proceed. तो हमें क्या करना है, first of all we'll just interchange this row so as to get 1 here. Okay, so first element will become 1. So 1 लाने के लिए हमें interchange कर देना है row. तो हम row operation apply करेंगे. So R1 इंटरचेंज R2. ठीक है, दोनों में इंटरचेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, व्हेन वी इंटरचेंज बोथ दिस रोस इट विल गेट इंटरचेंज, द आंसर विल बी 1 1 2 3 5. ओके, एंड 3 2 5 7 एंड 12. ओके, द थर्ड रो विल रिमेन द सेम, दैट इज नथिंग बट दिस. नाउ next step, next what you have to do, we have to make this and this as what? 0. For that what I'll do, I'll just the do operation as what, elementary transformation hame karna padega. To kya hame kya karna padega, yahan pe hum kar sakte hain, yahan pe r2 is r2 minus 3 r1. We are choosing r1 because see yahan pe dekhi, r2 3 minus 3 into 1, तो 3 माइनस 3 कितना हो जाता है? 0, इसलिए हम ये चूज़ कर रहे हैं. ठीक है, तो हमें समझ जाए, सो वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट वी आर चूजिंग दिस फर्स्ट रो इन ऑर्डर टू गेट 0 हियर बिकॉज इट इज़ कंटेनिंग 1 हियर, सो इट इज़ ईजियर टू गेट. ओके, देन अगेन यू कैन डू अप्लाई द सेम थिंग हियर ऑल्सो, R3 इज R3 माइनस 3 R1, R3 माइनस 3 R1. So after doing this two operation, I'll get the answer as what? So हमें क्या मिलेगा, देखिए first row तो remain will remain the same. तो first row as it is लिख दीजिए 1 1 2 3 5. ठीक है, then what you have to do, you have to apply this. So again the same thing, 3 minus 3 it's 0, 2 minus 3 is -1, and again 5 minus 6 is again -1, then 7 minus 9 it is -2, then 12 minus 15 it's -3. Okay, you have to just apply the same thing. Okay, then what I have to do, we have to apply this for the R3. So R3 is R3 minus 3 R1, again the 3 R1, so 3 minus 3 it will be 0, 3 minus 3 0, 6 minus 6 0, 9 minus 9 0, 15 minus 15. I hope you got it.
देखो हम क्या करें, 15 माइनस 15 यहाँ पे 5 है, इंटू 3 करना है क्योंकि 3 R1 है, हेयर इट इज 3 R1 -3 R1, सो यू हैव टू डू दिस ऑपरेशन। आई होप यू नो द एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन एंड ऑल, सो इट इज ईजियर टू डू। नाउ व्हाट चेंजेस आई कैन डू हियर, नाउ ऑब्जर्व हियर, आई विल मेक दिस ऑल दिस पॉजिटिव अगेन, आई वॉन्ट हियर वॉट पॉजिटिव वन, सो आई विल मेक दिस पॉजिटिव। हाउ टू मेक दैट पॉजिटिव, बाई जस्ट अप्लाइंग वॉट R2 इज minus R2, that's it, minus R2 or minus 1 R2, we have to multiply minus 1 throughout this row R2, because I want this as positive, मुझे positive 1 चाहिए इसलिए मैं वैसे कर रहा हूँ, ठीक है, positive, मैं negative से multiply कर रहा हूँ ताकि यहाँ पे positive बन सके, ठीक है। अब देखो तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जो भी मिला है मुझे, 1 1 2 3 5 0 1 1 2 3, देन दिस विल रिमेन एज सेम, ठीक है, ये वैसे के वैसे रहेगा। नेक्स्ट अब हम आगे क्या कर सकते हैं, अब देखो ध्यान से देख सकते हो यहाँ पे और क्या चेंजेस कर सकते हो, ये इसका इस सबको अगर तुम्हें जीरो बनाना है, यहाँ पे देखो यहाँ पे तुम्हें लॉजिक लगाना है, यहाँ पे तुम रो ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पे स्टॉप करना पड़ेगा, यूर स्टॉप टिल हियर, वाई, बिकॉज इफ यू अप्लाई अगेन एनी रो ट्रांसफॉर्मेशन इट विल बी डिफिकल्ट फॉर यू टू मेक दिस ऑल जीरो एंड ऑल, सो बेटर वे है तुम कहाँ पे चले जाओ, कॉलम मैट्रिक्स में। देखो दिस इज नथिंग बट एक्लोन फॉर्म, देख सकते हो, बिकॉज द लीडिंग एक्लोन फॉर्म मीन्स व्हाट, द लीडिंग एंट्री फर्स्ट रोल इज दैट लीडिंग एंट्री लीडिंग एंट्री लीडिंग एलिमेंट, व्हाट इज लीडिंग एलिमेंट फॉर द पर्टिकुलर रो, इट इज नथिंग बट हियर 1, एंड बिलो दैट शुड बी व्हाट 0, एंड फॉर दिस लीडिंग एलिमेंट विल बी वॉट 1। लीडिंग एलिमेंट का मीनिंग है नॉन जीरो एलिमेंट फर्स्ट में जो आता है, लेफ्ट से स्टार्ट करो, यू टू स्टार्ट फ्रॉम लेफ्ट, वाइल यू आर गोइंग इफ यू आर गेटिंग एनी नॉन जीरो एलिमेंट दैट शुड बी 1, एंड बिलो दैट कॉलम वाइज बिलो दैट नॉट अबोव बिलो दैट इट शुड बी वॉट जीरोस, ओके, हियर लीडिंग एलिमेंट इज 1, बिलो दैट इज 0, एनी वेज थर्ड रो नो नीड टू सी बिकॉज ऑल द एलिमेंट्स आर 0, सो इट इज ऑलवेज इट इज अगेन इन द एक्लॉन फॉर्म, सो वॉट यू हैव टू डू, वी हैव टू गो फॉर द कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन इन ऑर्डर टू रिड्यूस टू नॉर्मल फॉर्म, बिकॉज वी हैव टू मेक ऑल दिस वॉट 0, वाई वी हैव टू मेक दैट यू विल गेट इट इन आफ्टर डूइंग सम फ्यू स्टेप्स मोर, और हम आगे बढ़ेंगे और 3-4 स्टेप के बाद तुम्हें पता चलेगा कि ये क्यों हम कर रहे हैं। देखिए हमें क्या करना है अभी, नेक्स्ट कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन, नाउ वॉट आई विल डू, आई विल अप्लाई कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन, ऑलवेज रिमेंबर दैट कि यहाँ पे जो है हम जो है हर टाइम ये चेंज नहीं कर सकते, जैसे कि रो ट्रांसफॉर्मेशन पहुँच गया उसके बाद सीधा कॉलम में फिर उसके बाद रो में, ऐसा इंटरसेशन इंटर जो चेंज है वैसे हम कर नहीं सकते, वी कैनॉट डू दैट, सो बेसिकली वॉट यू हैव टू डू, यू हैव टू जस्ट अप्लाई फॉर वॉट स्टॉप वंस इफ यू रीच द एक्लॉन फोर और समथिंग, यू कैन स्टॉप वंस एंड अगेन स्टार्ट विद द कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन इन ऑर्डर टू गेट नॉर्मल फॉर्म ऑफ द मैट्रिक्स, ओके, सो लेट्स डू इट। So again, I have to make this as 0, so I'll apply C2 is C2 minus C1. See, it is easy to get the into normal form, okay, by doing column transformation. Again, next, C3, I have to make this 0, so 2 minus, so C3 is C3 minus 2C1, okay, and again, next, C4 is C4 minus 3C1. We are focusing on C1 in order to get, because we know that it is 1, and again here both elements are what 0, so nothing will happen to others, you got it, so हमें पता है कि यहाँ पे 0 भी है और यहाँ पे 1 है, तो हमें ये ट्रांसफॉर्मेशन देखो C1 पे फोकस करना है तुम्हें, क्योंकि यहाँ पे 1 है, तो 1 जब भी मिलेगा तुम्हें तो उससे तुम 0 बना सकते हो इजीली, एंड अगेन C5 इज वॉट 5 है, वी हैव टू मेक इट एज C5 माइनस 5C1, सिंपल, सो at last what you'll get, so we'll see one by one what changes will happen here, so basically C2 is C2 minus C1, C2 is C2 minus C1, so this will become what, here it will remain 1 0 0, no changes in the C1, so C1 mein koi changes nahi aayega kyunki humne koi apply nahi kiya transformation, theek hai, next C2 minus C1, so to just subtract you will get 0 here. Here you will get 1 because 1 minus 0 is again 1. That's what I said. It is 0, so it is better to apply directly column transformation. देखो यहाँ से हमें समझना है कि कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन पे हम जंप क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ईजी हो गया ना, देखो 4 स्टेप में तुम्हें जो है अभी मिल जाएगा, देखिए कैसा मिलता है,
So let us see, this will become what, 0. And here the fourth, the third row, it will remain as same. Okay, so you can directly write it. And here C3 minus 2C1, C3 minus 2C1. So again this will become what, 0. And here what will happen, it will remain as same 1. This will also remain same 2. This will also remain same 3. You can test it, because here it is nothing but 0 itself. We are focusing on C1, so it is 0, so nothing will happen to these elements. You can check it once. Okay, तो चेक कर सकते हो, यहाँ पे कुछ नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे जीरो है, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे तुम अप्लाई भी करोगे तो कुछ नहीं होने वाला, यहाँ पे वही सेम टू सेम ही रहेगा. देखो यहाँ पे सेम टू सेम एलिमेंट्स रहेगा, बस चेंजेस क्या आएंगे, यहाँ पे आएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा क्योंकि C4 इज C4 माइनस C3 C1, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा और यहाँ पे भी जीरो हो जाएगा. देखो ये चेंजेस हम लेके आ रहे हैं. अब नेक्स्ट अभी हमें यहाँ क्या करना पड़ेगा, इस इन तीनों का क्या करना पड़ेगा, जीरो बनाना पड़ेगा. ठीक है, अब यहाँ पे नेक्स्ट लॉजिक आता है. देखो यहाँ पे हमने क्या किया, फोकस किया, वी फोकस्ड ऑन व्हाट, C1. अभी यहाँ पे क्या है, सी इस एलिमेंट्स को हमें जीरो बनाना है, मतलब किस पे फोकस करना है, C2 पे, क्योंकि यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 1 नहीं, यहाँ पे 1 है. हेयर वी हैव व्हाट, 1 एज द एलिमेंट, सो वी हैव टू फोकस ऑन C2, बिकॉज सिंस आई विल टेल यू वाई. सी वी हैव टू मेक दिस 3 एलिमेंट्स एज 0. C3 इज C3 माइनस C2. सी सिंपल थिंग, this minus this. Again next what we'll do, we'll apply C4 is C4 minus 2C2, C5 is C5 minus 3C2. Simple thing, we are focusing on C2 now. Why? Because we have element 1 here. Earlier we were focusing on what, हम focus कर रहे थे वो इस पे, क्योंकि हमें क्या चाहिए था, यहाँ पे इस एलिमेंट्स को हमें जीरो बनाना था. अभी इस एलिमेंट्स को हमें इसको फोकस करना पड़ेगा. इस जीरो को फोकस करके कोई फायदा नहीं है. फोकस मतलब कि जस्ट तुम्हें जीरो बनाने के लिए कौन सा एलिमेंट चूज करना है, दैट्स इट. ठीक है, सो लेट अस प्रोसीड. व्हाट व्हाट मैट्रिक्स विल गेट, सिंपल थिंग, हियर यू विल गेट 1 0 0 0 0, हियर 0 1 0 0 0 0 0, हियर आल्सो 0 0 0. नाउ यू कैन ऑब्जर्व दिस इज इन व्हाट नॉर्मल फॉर्म. व्हाई, दिस इज नॉट इन नॉर्मल फॉर्म वी कैन से, but here what we'll do, see, observe this, this is what, I2, I already said before, it is I2, I2 means what, identity matrix होता है, 2 cross 2 का. ठीक है, अब next यहाँ पे देखिए, बाकी सब भरा हुआ है 0 से, उससे हमें लेना देना कुछ नहीं, directly तुम लिख सकते हो. देखो जब भी ऐसा आ जाएगा ना, directly क्या लिख दो, what you have to write, I already said I2 and here 0 0, but the problem is you have to make others what, zeros, that's what. देखो मैंने क्या बोला था, यहाँ पे मैं इसलिए जीरो बना रहा हूँ, देखो उस टाइम पता ही नहीं था, वाई बिकॉज आई टू गेट हियर 0 0. सपोज 1 इज देयर, देन आई कैन नॉट राइट इट एज व्हाट, 1 हियर, आई हैव टू मेक इट इन दिस फॉर्म. इट ऑल इट विल बी इन 2 क्रॉस 2 ओनली, ऑलवेज रिमेंबर, इट कैन बी ऑफ एनी फॉर्म, दिस कैन बी ऑफ एनी फॉर्म, कोई भी फॉर्म हो सकता है. तुम्हें यहाँ पे बैठ के जीरो नहीं गिनना, डोंट काउंट दिस जीरोस एंड राइट हियर. ओके, नाउ यू टू डू दैट, जस्ट व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू फोकस ऑन दिस, दिस इज I2. नाउ we have to find the matrix also, rank of the matrix. We found out that we have reduced to normal form of the matrix. We have to find the rank of the matrix. Now for the given here, rank, what is rank? Rank of the matrix is basically non-zero rows. Here you can observe by seeing this non-zero rows, how many non-zero rows are there? 2, correct. This is what, 0, all the elements are 0. This is non-zero, means at least 1 1 is there. ओके, सो दिस टू आर, तो इन दोनों में क्या है कि हमारे पास 1 1 एलिमेंट है, तो ये हमारा नॉन जीरो रोस हो गया. तो नॉन जीरो रोस कितने हैं, 2 है, वी हैव ओनली 2. तो रैंक ऑफ द मैट्रिक्स क्या हो जाएगा, रैंक ऑफ ए या जो भी है, तुम इस मैट्रिक्स को नाम दे दो ए, यू नेम इट दिस मैट्रिक्स एज व्हाट, ए. सो रैंक ऑफ मैट्रिक्स क्या हो जाएगा, 2. वाई, बिकॉज रैंक ऑफ दिस थिंग. सो नॉट टू सी दिस एंड राइट एनी थिंग, सो जस्ट सी दिस एंड राइट इट एज रैंक ऑफ द मैट्रिक्स इज 2. दिस इज हाउ वी हैव टू फाइंड आउट. सो ऑलवेज रिमेंबर, it will be on this form only. If suppose I3 is there, just suppose if you think, suppose it is here 1, then what you'll do, here you will write I3, that's it. Okay, now it is 0. तो यहाँ पे हमें समझना है कि नॉर्मल फॉर्म में कैसे हमने रिड्यूस किया. ठीक है, सिंपल सी बात है, जब भी तुम तकलीफ, यहाँ पे देखो 3 रो ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पे पहुँच गया है, उसके बाद हम डायरेक्टली जंप क्यों कर रहे हैं, जंप इसलिए कर रहे हैं. देखो फिर उसके बाद
See, we have not, after starting from column matrix, we have not went back to the row transformation again. Observe that. You have to observe that. See, if I start from here, row transformation, yeah, I stopped here. Then I didn't again start with the row transformation in between the column transformation. That you have to remember always, okay?